الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. آج کی تراویح میں سورہ آل عمران ختم ہوئی اور تقریبا سورہ نساء میں آدھا پارہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے سورہ نساء کی آیت کا انتخاب کیا ہے. نساء کے معنی عربی زبان میں عورتوں کے آتے ہیں، تو اس سورت کو سورت النساء کا نام دیا گیا اس لیے کہ اس سورت کے اندر اس زمین پر عورت کے وجود کی اہمیت کو بتایا گیا ہے. عورت کے حقوق کیا ہیں؟ وہ حقوق متعین کیے گئے ہیں. عورت کی فضیلتیں کیا ہیں؟ وہ اس سورت کے اندر بتائی گئی ہیں، اور وہ بھی ایک ایسے دور میں جب آپ کو معلوم ہے اسلام سے پہلے کا جو زمانہ تھا جسے زمانہ جاہلیت کہا جاتا ہے. اس زمانہ جاہلیت میں عورت بڑی مظلوم تھی اور اس پر ظلم مرد کیا کرتے تھے. اسلام نے عورت پر ہونے والے ظلم کا خاتمہ کیا، معاشرے میں اس کا درجہ متعین کیا، اور جو جو حقوق وہ رکھتی تھی، بیوی ہونے کی حیثیت سے اس کے حقوق کیا ہیں، ماں ہونے کی حیثیت سے اس کے حقوق کیا ہیں، بہن ہونے کی حیثیت سے اس کے حقوق کیا ہیں، بیٹی ہونے کی حیثیت سے اس کے حقوق کیا ہیں، مردوں کو خاص تاکید کی، نصیحت کی، وصیت کی، اور ظلم کی ان تمام شکلوں اور صورتوں کا خاتمہ کیا جو شکلیں اسلام سے پہلے معاشرے میں رائج تھیں، پائی جاتی تھیں. یہ سارے مضامین جو ہے اس سورت کے اندر موجود ہیں، اسی لیے اس سورت کو سورت النساء کا نام دیا گیا ہے. اب میں نے اس سورت النساء کی جس آیت کا انتخاب کیا ہے، جو آیت میں نے درس کے لیے آپ کے سامنے پڑھی ہے، یہ آیت بیویوں سے متعلق ہے. اس آیت میں اللہ تعالی شوہروں سے مخاطب ہو کر بیویوں کے سلسلے میں شوہروں کو کچھ تعلیمات دے رہا ہے. چنانچہ اللہ نے کہا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، شوہر ہونے کی حیثیت سے تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ بیویوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا، اچھا سلوک کرنا، تمہارا رویہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہونا چاہیے. اچھا، تم یہ چاہو کہ تمہاری بیوی 100% ویسی رہے جیسے تم چاہتے ہو، یہ سب ہونے والی بات نہیں. کہیں نہ کہیں تمہیں اس کے ساتھ کمپرومائز کر کے چلنا ہی پڑے گا. کہیں نہ کہیں تمہاری بیویوں کے اندر کوئی ایسی عادت، کوئی ایسی طبیعت، کوئی ایسی فطرت، کوئی ایسا مزاج تمہیں نظر آئے گا جو تمہارے لیے ناقابل برداشت یا ناپسند ہے. اسے مسئلہ مت بناؤ، برداشت کر کے چلو. اللہ نے کہا دیکھو فَإِن كَرِهْتُمُوهُن، اگر تمہاری بیویوں کی کوئی عادت تمہیں بھلی نہیں لگتی ہے، تمہاری بیویوں کی کوئی صفت تمہیں اچھی نہیں لگتی ہے، مسئلہ مت بناؤ، صبر کرو. فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، صبر کرو. اس کی ایک دو صفتیں تمہیں پسند نہیں آ رہی ہوں گی، لیکن ان ایک دو ناپسند صفات پہ صبر کر لو گے،
अल्लाह फ्यूचर में मुस्तकबिल में इसी बीवी की के साथ जिंदगी गुजारने में बड़ा खैर तुम्हें देने वाला है, बड़ा खैर तुम्हें दिखाने वाला है। बात बात को मसला बनाने का जो मिजाज बात शोहरों में है ना, नमक ज्यादा हो गया तो मसला, एक कंकर नमक कम हो गया तो मसला। अरे ये बिल्कुल जालिम शोहर है, जाबिर शोहर है, ऐसा नहीं होना चाहिए। औरत का हक है कि औरत को उसकी कमजोरी के साथ कबूल किया जाए, यह औरत का हक है। कोई भी औरत किसी भी शोहर के लिए 100% उस वो चाहे जैसी नहीं हो सकती, समझ रहे हैं? इसलिए प्यारे नबी ने हदीस में क्या फरमाया देखिए, इन्नल मरअत खुलिकत मिन ज़िला, औरत पसली की हड्डी से पैदा की गई है। और पसली की हड्डी क्या होती है? टेढ़ी होती है। आपने कहा इन ज़हबत तुकीमुहा कसरता, इस पसली की हड्डी से हड्डी जो कि टेढ़ी होती है उसको अगर तुम सीधा करना चाहो, वो सीधी तो नहीं होगी, सीधे टूट जाएगी वो। मतलब ये औरत की उस कमजोरी को पकड़ के मसला बनाओगे तो तुम्हारा रिश्ता टूट जाएगा, निभेगा नहीं। तो लिहाजा कहीं कमजोरी नजर आती है, कॉम्प्रोमाइज करके चलो, करो सब्र करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत का सब्र करोगे तो मुस्तकबिल में इसी औरत के अंदर, इसी बीवी के अंदर अल्लाह तुम्हें खैरे कसीर दिखाने वाला है। बहुत बड़ा वादा है, अल्लाह इसी औलाद से नवाजेगा इंशाअल्लाह, जो औलाद की इतनी बड़ी नेमत साबित होगी कि आप अपनी बीवी की ये सब तकलीफें भूल जाएंगे। तो हजरात ये जो शरीयत का हुक्म है, आशिरुहुन बिल मारूफ, अपनी बीवियों के साथ अच्छे तरीके से पेश आओ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, आपकी हयात तय्यबा और आपका सलूक आपकी अजवाज मुतहरात के साथ बहुत मिसाली। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा मस्जिद नबवी में ईद के दिन हबशी लोग कुछ बहादुरी के खेल खेल रहे होते, उम्मुल मोमिनीन की ख्वाहिश होती कि ये खेल देखें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन को ले जाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो खेल दिखाते, प्यारे नबी के पीछे खड़े होकर उम्मुल मोमिनीन वो खेल देखा करती थी। उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं, मेरे जज्बात का इतना लिहाज कि जब तक मेरी तबीयत खुद सैर ना हो जाती और मैं खुद ये ना कह देती कि अल्लाह के नबी चलिए चलते हैं, प्यारे नबी चलने के लिए ना कहते। यह हदीस सुनाकर उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह वान्हा अपने जमाने के शोहरों से मुखातब होके कहती थी, फकदुरु कद्र अल जारियत अल हदीफत सिन अल हरीसत अल्लाह, कहा कि ऐ शोहरों देखो ये अल्लाह के नबी हैं और मेरे साथ आपका ये सलूक, आपके ये अखलाक, लिहाजा तुम भी, तुम्हारी वो बीवियां जो नौजवान होती हैं, कम सिन होती हैं, कम उम्र होती हैं, उनकी जायज ख्वाहिशात का लिहाज रख लिया करो। याद रखिए भाई, शरीयत कहती है कि दुनिया हमारे साहेब किरदार होने की गवाही दे दे, दुनिया कह दे कि मैं बहुत अच्छा इंसान हूं, अल्लाह के पास मैं उस वक्त तक अच्छा इंसान नहीं बन सकता जब तक मैं अपने हुस्ने सुलूक से घर में अपनी बीवी की गवाही अपने हक में ना ले लूं। बीवी गवाही दे वाकई ये मेरा शोहर बहुत अच्छा इंसान है। इसी मफहूम को लिसान नबूवत ने इन अल्फाज में अदा किया, खैरुकुम खैरुकुम ली अहली व अना खैरुकुम ली अहली, कहा कि लोगों तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपने अहलो अयाल के हक में अच्छा हो, घर में
अरे दोस्तों की मजलिस में जाता हूं तो बड़ा अच्छा दोस्त हूं मैं, मार्केट जाता हूं तो बहुत अच्छा बिजनेसमैन हूं मैं, घर आता हूं तो अच्छा शोहर नहीं मैं, घर आता हूं तो अच्छा बाप नहीं मैं। कहा भाड़ में जाए ये बाहर के लोगों की तारीफ, जब तक अपने घर में अपने बीवी बच्चों के साथ उसने सुलूक करके बीवी बच्चों की गवाही नहीं ले लोगे अपने हक में, अल्लाह के पास भी तुम अच्छे नहीं बनोगे। समझ रहे? अब इसमें यकीनन इसका यह मतलब नहीं कि हमारी माओं बहनों को खुली छूट दी जा रही है, हाँ जैसा अच्छा है रवैया अपनाओ, वो भी कुछ कम नहीं होती है। बात उस वक्त बिगड़ती है, दोनों तरफ से ये चीज होनी चाहिए, कॉम्प्रोमाइज की जहनियत, बर्दाश्त की जहनियत, सब्र का जज्बा दोनों तरफ से चाहिए। इसीलिए इस आयत के बाद जो मजमून आया है सूरह निसा में, वो आयत भी आज हमने सुनी तरावी में, अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा, औरत को जब वो एक की जौजियत में आ जाती है, एक की बीवी बन जाती है, उसे अपने ऊपर अपने शोहर की बर्तरी को तस्लीम करना पड़ेगा। मेरे ऊपर मेरा शोहर है, उसकी फरमाबरदारी मुझ पे फर्ज है, उसकी इताअत करना मेरे लिए जरूरी है, ये मान के चलना पड़ेगा हर औरत को। तो शरीयत बैलेंस रखती है हमेशा, वन साइड की गुफ्तगू नहीं करती शरीयत। लड़के को क्या नसीहत करना वो नसीहत लड़के को करती है, और लड़की को क्या नसीहत करना है वो नसीहत लड़की को करती है। वल्ला अगर कोई भी मियां बीवी जोड़ा जो है इन नसीहतों का लिहाज करके चले, कभी जिंदगी में कोई उलझन जो है मसला नहीं बनेगी। उलझने तो आएंगी, उससे तो जिंदगी पाक नहीं, लेकिन कभी बात तलाक का तसव्वुर तक नहीं आएगा, खुले का तसव्वुर तक नहीं आएगा, जुदाई का तसव्वुर तक नहीं आएगा। आज मसला यही, कहीं शोहर अच्छा है तो बीवियां बिगड़ी हुई, कहीं बीवियां अच्छी हैं तो शोहर बिगड़े हुए। हर एक को दूसरे की गलती से पहले अपनी गलती का एहसास करना चाहिए, और दूसरे को इल्जाम देने से पहले खुद को इल्जाम देना चाहिए। खुद की गलती और खुद की कमी और कमजोरी का एहसास, ये मिजाज अगर पैदा हो जाएगा ना, तो फिर हर बात बन जाएगी, कैसी बिगड़ी बात क्यों ना हो बन जाएगी। दुआ है रब्बुल इज्जत से अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को कुरान मजीद की इन पाकीज़ा तालीमात पर सच्चे दिल से अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। اللهم آمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين